हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रणवीर और आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक वर्क ए टू जेड। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे पंखा किस तरीके से आपको फिट करना है, किस तरीके से आपको टांगना है और आपको पंखा चलता हुआ भी दिखाएंगे। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं शुरू।
फिट कर लिया, अब टांग लिया। देखिए आप देख सकते हैं इस